शुरू अल्लाह के नाम से जो निहायत रहम करने वाला रहमान है रहीम है बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है जा रहे हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लामालिबा मदीना ही है और इलाका भी ऐसा लगता है कि मदीने के बीच में आबादी में है पीछे से आवाज़ आई मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान मुझे आपकी मदद की ज़रूरत है फरमाया उम्मुल उम कहती हैं कि जब भी अल्लाह के रसूल तो सलाम को कोई आवाज़ कह देता तो कहते थे लबैक हम भी घर में अगर आवाज़ देते तो अल्लाह के रसूल हमें भी हमें भी कहते थे लबैक यानी हाज़िर हुआ मैं उस बूढ़ी औरत को भी फरमाया हाँ मेरी अम्मा क्या मसला है फरमाया अल्लाह के रसूल मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान हूँ अनसारी औरतों की कनीज़ हूँ मोहल्ले की चंद औरतों ने कुछ पैसे दिए थे मदीने में भेजा था कि जाकर कुछ सौदा शलफ़ ले आऊँ तबीयत भी सही नहीं है बाजार में भी देर हो गई अब लगता है जाऊँगी तो सरजनश होगी शायद डांटें गुस्से हों आप अगर चलेंगी चलेंगे मेरे साथ तो मेरे लिए आसानी रहेगी अल्लाह के रसुल्ल फरमाया चलो मैं चलता हूँ आपके साथ एक लम्हे के लिए रुक कर गौर करें ये वो हस्ती है जिस पर मला आला से जब्राही सलाम बनफ़ नफीस तशरीफ़ लाते हैं इस वक्त इस्लामी मुमलकत के सरबरा हैं उस हैसियत से भी और अल्लाह के रसूल की हैसियत से भी ज़मीन पर उस वक़्त उनसे बुलंद कोई शख्सियत मौजूद नहीं थी अपनी रियाया की रियाया की एक आम औरत जो मुलाजिम है किसी की उसके कहने से उसके साथ चल लेते हैं उम्मत मुसलमान तो छोड़ो आज ही मुल्क पाकिस्तान जिसमें अट्ठानवे निन्यानवे फ़ीसद मुसलमान रहते हैं हमारे यहाँ भी हुक्मरान हैं उन हुक्मरानों के नाम भी मुसलमानों जैसे हैं शक्लें भी मुसलमानों जैसी हैं उनके दिलों का हाल तो अल्लाह ही जानता है क्या वो अपने वो लोग जो उनके हकूमत के अंदर हैं जो मैं, जो रियाया हैं उनकी उनमें से किसी एक के जहन में भी कभी ख्याल आता होगा कि मैं मेरे आवाम के मुझ पर क्या हक़ हैं उन्हें याद नहीं आता होगा कि एक दिन अल्लाह के दरबार में खड़े होंगे और उनसे जब सवाल जवाब होंगे तो उस दिन कोई नहीं होगा जो उनके ख़िलाफ़ खड़ा उनके खिलाफ बयान देने वाला ना हो उनके फेवर में देने वाले तो मेरे ख़्याल नामुमकिन होंगे उस वक्त ना अल्लाह के रसूल सलाम उस मोहल्ले की तरफ चलते हैं जहाँ जहाँ उस कनीज़ ने कहा था कि अंसार की जो है औरतें वो मेरा इंतज़ार कर रही होंगी मोहल्ले में पहुँच आपने पूछा कौन सी जगह हैं फरमाया के रसूल ये घर है आप घरों के सामने पहुँच कर ज़ोर से कहते हैं असलमकुम अंसार की औरतों ख़ामोशी है कोई जवाब नहीं आया दूसरी मरतबा अल्लाह के रसूल सलातम ने फरमायाकुम कोई जवाब नहीं आया तीसरे मरतबा आपलातम ने फरमायाकुम कोई जवाब नहीं आया अंदाजा लगा लीजिए मोहल्ले में कितनी औरतें होंगी किसी ने कोई जवाब नहीं दिया आपने उस कनीज़ से कहा अम्मा लगता है न जाने कहाँ हैं ये मोहल्ले वाले मैंने अपना काम कर लिया अब आप इनके पास जाओ इन्हें बता देना आप जाने के लिए मुड़े ही थे पीछे से लगता है सारे मदीने की औरतों की आवाज़ आई होगी व बरकातहू ऐ अल्लाह के नबी फरमाया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अनसार की औरतों मैंने तीन मरतबा सलाम किया और तुमने जवाब नहीं दिया फरमाया अल्लाह के रसूल पहली मरतबा हमने आपकी आवाज़ सुन ली थी कितने मुकद्दर कितने रोशन हो गए हमारे मुकद्दर उस वक्त जब आपने हम पर सलामती भेजी हमारे दिलों में ये ख्वाहिश पैदा हुई हमें मालूम था कि आप तीन मरतबा सलाम भेजेंगे दूसरी मरतबा भी आपने हम पर सलामती भेजी तीसरी मरतबा भी आपने हम पर सलामती भेजी इसी वजह से हम खामोश थे कि अल्लाह का रसूल अपनी उस जबान से जिस जबान से कलाम अल्लाह की वही हमें सुनाता है हम पर सलामती भेज रहा है अल्लाह के रसूल हम इसलिए खामोश रहे अल्लाह वक्त पर अंदाजा लगाइए क्या तकवा होगा उन घरेलू औरतों का आज के हमारे फ़कीर और इमाम गालिबन उस गर्द को भी नहीं पहुंच सकते जो वसत उन औरतों में दीन के फिका और दीन को समझने की थी हमारे माँ बाप आप पर कुर्बान हो किसी हाज़िर हुए फरमाया कि ये खादम है इसको ये तकलीफ है और देर हो गई थी इसे इसकी इसे लाया हूँ कि इसके साथ सख्ती मत बरतना फरमाया हमारे माँ बाप कुर्बान, आप इसे लेकर आए हैं आज हम सब ने इसे आज़ाद कर दिया अल्लाह पर क्या वो सहाबी थे क्या थी क्या ईमान था वही हम कलमा पढ़ने वाले हैं इसके अलावा उन्होंने कोई दूसरा कलमा नहीं पढ़ा था यही अरबी के चंद लफ्ज थे जिसकी शहादत वो देते थे और यही अरबी के चंद लफ्ज़ हैं जिनकी शहादत देकर हम मुसलमान बनते हैं वो मुजिज़ थे ज़माने में मुसलमान होकर हमें क्या हो गया हमारी इज्जत कहाँ चली गई सिर्फ एक ही वजह है वो कुरान का धामन पकड़ कर साहिब इज़्ज़त हुए दुनिया के इमाम बन गए हम कुरान से दूर होकर पूरी उम्मत क्या पूरी कौम क्या साहिब जिल्लत हैं अल्लाह के सिवा कोई सहारा नहीं जहाँ से सहारा ढूँढ सकें मगर सहारा मिलेगा कहाँ से जो हुक्म देने वाला है हमारी ज़िंदगी उसके हुक्म के ख़िलाफ़ हैं जो रसूल सलाम की सुनतें हैं आज हमारी ज़िंदगी में मौजूद नहीं हैं अल्लाह से दुआ है कि मेरी और आपकी हमारी ज़िंदगी कुरान सनत के मुताबिक बसर हो मेरे भाईयों मेरे अजीजों यकीन करो इसका कोई दूसरा हल नहीं है कोई दूसरा हल नहीं है कोई ट्रीटमेंट नहीं है कोई दवा नहीं है कोई दारू नहीं है कोई इलाज नहीं है एक ही इलाज है कामयाबी का एक ही इलाज ही है सर बुलंद होने का एक ही इलाज है इस ज़माने में सर फ़खर से बुलंद होने का कि मैं अल्लाह का ग़ुलाम और मोहम्मद सलाम का सच्चा हमती म जाऊँ अल्लाह मुझे और आपको तोफ़ी दे कि मैं और आप अल्लाह और उसके रसूल के अहकाम पर अमल करने वाले बने और दुनिया में साहिबेज़त कहलाएँ व मा बलाग व आख़िर दावाना अनिल अनिलहमदुल्ल रब